तो आपका सर्कुलर फ्लो हो जाता है। सो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम एंड प्रोडक्ट का मीनिंग यह है, जब आप प्रोडक्ट परचेज करते हैं तो जिससे आपने प्रोडक्ट परचेज किया उसके लिए वो इनकम हो जाता है, और वो उस मनी का क्या करता है, वो जो उसको मनी मिला है, जो उसके लिए इनकम हुआ है, वो इनकम वो वापस से अपने लेबरर्स को दे देता है या फिर उससे रॉ मटेरियल परचेज कर लेता है, यानी कि वो इनकम वापस से किसी अदर पर्सन के पास चली जाती है। वर्कर्स जिनको वो सैलरी मिली वो उसको क्या करेंगे, वो मार्केट में जाके फिर से उससे प्रोडक्ट खरीदेंगे, जैसे वो प्रोडक्ट खरीदेंगे तो वापस से प्रोड्यूसर के पास से गुड सेल होगा और उसके पास इनकम पहुंच जाएगी। यानी कि जो हमारी इकोनॉमी में इनकम की बात करें, मनी की बात करें या गुड्स की बात करें, ये क्या चलेगा, कंटिन्यूसली प्रोड्यूसर और फर्म एंड हाउस होल्ड के बीच में रोटेट होता रहता है। मनी फर्म से हाउस होल्ड के पास जाता है, फिर हाउस होल्ड से वापस फर्म के पास आ जाता है, फिर हाउस होल्ड के पास जाता है, फिर फर्म के पास आ जाता है। और हमने एक टर्म पढ़ा था फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन और एक टर्म पढ़ा था फैक्टर इनकम। सो देर आर फोर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, दैट इज लैंड, लेबर, कैपिटल एंड एंटरप्रेन्योर। फॉर ऑल दीज फोर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन वी हैव फोर फैक्टर इनकम, दैट इज फॉर लैंड वी पे रेंट, फॉर लेबर वी गिव्स वेजेस, फॉर कैपिटल वी हैव इंटरेस्ट, एंड फॉर एंटरप्रेन्योर वी डू हैव प्रॉफिट। सो लेट अस स्टार्ट विद द फर्स्ट क्वेश्चन available on your screen. What is meant by circular flow of income and product? Circular flow of income or product implies the flow of goods and services or the flow of money across different sectors of the economy. Now, which sectors we are talking about? We are talking about firm on one side and the household on the other side. Firm hires the factors of production while household offers the factors of production. एक firm के अंदर, एक production unit के अंदर land कौन देगा? Household will provide the land. Labor कहाँ से आएगी? Obviously household will work as a labor. Who will provide the capital? The household will provide the capital. And because household himself will work as an entrepreneur, so who will earn the profit? The household only will earn the profit. So land, labor, capital and entrepreneur, all the four factors of production are provided by the household and are occupied by the firm. So ye baat kar rahe hain hum ki yahan pe money ka flow ho ya fir goods ka flow ho, dono circle form mein chalta rehta hai between the two sectors. Each flow shows how one sector is dependent on the other. How the firm is dependent on the household? Firm is dependent on the household because firm gets all the factors of production from the household. How the household is dependent on the firm? Household is dependent on the firm because household receives income. Household receives factor income from the firm. Another way, how the household is dependent on the firm? Household is dependent on the firm because goods and services are received from the firm only. How the firm are dependent on the household? Firm are dependent on the household because they receive consumption expenditure. We will understand the whole concept with the help of a diagram also. Before that, let us discuss one or two more questions. Why should money income or goods and services flow across different sectors? Different sectors ke naam maine aapko bata diye, ek hai hamare paas mein firms, that is the production unit, दूसरे हैं households, that is the consumers. तो question ये है कि इन दोनों के बीच में money क्यों rotate होता रहता है, और दूसरा question है कि इन दोनों के बीच में goods क्यों rotate होती रहती हैं। इस पूरी chapter में हमारा जो focus रहेगा वो इन्हीं दो चीज पे रहेगा, flow of money and the flow of goods, इन्हीं दो पे हमारा mainly focus रहेगा, ठीक है। तो देखिए क्या answer है, because one sector depends on the other sector. For example, households depend on the producers for the supply of goods and services. किसी भी household को consumption के लिए goods कहाँ से मिलेंगी? Obviously, the household will get all the goods. चाहे हमारे daily consumer goods की हम बात करें, वो goods कहाँ से हमें मिलेंगी? Producer से ही मिलेंगी. And goods and services both, and the producer depends on the household
प्रोड्यूसर भी हाउसहोल्ड पे डिपेंडेंट है, फॉर व्हाट, फॉर द फैक्टर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन दैट इज फैक्टर सर्विसेज लैंड लेबर कैपिटल इन एंटरप्रेन्योर फ्रॉम वेयर द लैंड विल द फर्म विल गेट द लैंड फ्रॉम वेयर द फर्म विल गेट द लेबर फ्रॉम वेयर द फर्म्स विल गेट द कैपिटल एंड फ्रॉम वेयर द फर्म विल गेट इट्स एंटरप्रेन्योर ऑब्वियसली ऑल दीज फोर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन विल बी रिसीव्ड बाय द फर्म्स फ्रॉम द हाउसहोल्ड्स. So we can say both the firm as well as the household are interdependent on each other for the goods and services as well as for the money income. Moving further, why are we interested in studying interdependence between different sectors of an economy? एक economy के अभी तक तो हम दो ही पढ़ रहे हैं. वैसे देखा जाए तो इकोनॉमी में टोटल फोर सेक्टर्स हम लेके चलेंगे, फर्म एंड हाउसहोल्ड तो है ही, इसके अलावा हमें गवर्नमेंट को भी लेना पड़ेगा और इसके अलावा हमें रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड को भी लेना होगा, बट दैट विल बी इन द एक्सटेंडेड लर्निंग. अभी तो हम मेनली फोकस कर रहे हैं फर्म्स दैट इज प्रोडक्शन यूनिट एंड द हाउसहोल्ड दैट इज द कंज्यूमर पे. तो इन दोनों का इंटरडिपेंडेंस हम पढ़ क्यों रहे हैं? वी आर स्टडिंग देयर इंटरडिपेंडेंस बिकॉज दिस विल हेल्प टू अंडरस्टैंड द लेवल ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक वेरिएबल्स इन द इकोनॉमी दैट इज द लेवल ऑफ प्रोडक्शन कंजम्पशन इन्वेस्टमेंट एटसेट्रा. एग्रीगेट डिमांड आप ले सकते हैं, एग्रीगेट सप्लाई ले सकते हैं. मैक्रो इकोनॉमिक वेरिएबल आई होप आप लोग जानते हैं समझते हैं, नहीं भी पता है तो मैं क्लियर बता दूं. क्लास 11th में हमने माइक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ा था जिसके वेरिएबल्स क्या थे, इंडिविजुअल डिमांड इंडिविजुअल सप्लाई, दीज वर द कॉस्ट एंड रेवेन्यू, दीज वर द माइक्रो इकोनॉमिक वेरिएबल्स. लेकिन जब हम मैक्रो इकोनॉमिक्स को पढ़ रहे हैं, जब हम इकोनॉमी एज अ होल पढ़ रहे हैं, तो वहाँ पे लेवल ऑफ प्रोडक्शन इन द इकोनॉमी, लेवल ऑफ कंजम्पशन इन द इकोनॉमी, लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट इन द इकोनॉमी, एग्रीगेट डिमांड दैट इज द डिमांड इन द होल इकोनॉमी, एग्रीगेट सप्लाई दैट इज द सप्लाई इन द होल इकोनॉमी, दीज आर द मैक्रो इकोनॉमिक वेरिएबल्स एंड दीज विल बी अंडरस्टूड ओनली in a better manner when we will study the interdependence of the firm and household on each other. So this is the reason. Moving further, explain the concept of money flow and real flow. Bahut important terms hain dono, samajhna hai aapko ki money flow kya hota hai aur real flow kya hota hai, aur just uske baad mein hum diagram pe aayenge. Concept of money flow and real flow. Flow of income refers to the flow of money. Simple sa direct रिलेशन है जहां इनकम और मनी दोनों एक ही चीज होती है. सो फ्लो ऑफ इनकम रिफर्स टू द फ्लो ऑफ मनी व्हाइल द फ्लो ऑफ प्रोडक्ट रिफर्स टू द फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. एंड जहां गुड्स एंड सर्विसेज की बात आ रही है उसी को हम रियल फ्लो कहते हैं, जहां मनी की बात आएगी तो उसे हम मनी फ्लो कहेंगे. अकॉर्डिंगली द फ्लो ऑफ इनकम इज ऑफन डिस्क्राइब्ड एज मनी फ्लो and the flow of product that is goods and services. ये तो मैंने पहले भी आप लोगों को पढ़ाया, that is product includes goods and services both. So the flow of goods and services is described as real flow. फिर से एक बार देखते हैं, the flow of income is known as money flow and the flow of goods and services is known as real flow. अब एक सिंपल सा क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ, आपको बोलना कुछ नहीं, सिर्फ अपने माइंड में सोचना है. फर्म्स को हाउसहोल्ड से क्या मिलता है? इन मॉनेटरी टर्म्स में बात कर रहा हूं, क्या फर्म हाउसहोल्ड से मनी रिसीव करती है या नहीं? सिंपल सा एक क्वेश्चन है, क्या प्रोड्यूसर को कंज्यूमर से मनी रिसीव होता है या नहीं, और अगर हाँ तो किस फॉर्म में? द प्रोड्यूसर रिसीव्स मनी फ्रॉम द कंज्यूमर इन द फॉर्म ऑफ कंजम्पशन एक्सपेंडिचर. मैं बीइंग अ कंज्यूमर मार्केट में जाता हूं, कुछ भी खरीदता हूं, मार्केट में जाके कुछ भी खरीदता हूं, तो ऑब्वियस बात है वो पैसा किसके पास जाएगा? प्रोड्यूसर के पास में. तो प्रोड्यूसर ने यानी फर्म ने क्या मनी रिसीव किया हाउसहोल्ड से? ऑब्वियसली. और बाय व्हाट बेसिस? थ्रू द कंजम्पशन एक्सपेंडिचर. जैसे ही कंज्यूमर कुछ भी मार्केट में एक्सपेंडिचर करता है वो मनी डायरेक्टली प्रोड्यूसर के पास पहुंच जाता है, यानी कि फर्म्स के पास पहुंच जाता है. और ये जो मूवमेंट था मनी का किसके पास से? हाउसहोल्ड से फर्म के पास जो मनी जा रहा था इसी को हम बोलते हैं मनी फ्लो, क्योंकि मनी का मूवमेंट है. दूसरा क्वेश्चन,
क्या फर्म हाउसहोल्ड को मनी देता है, क्या प्रोड्यूसर से कंज्यूमर के पास में मनी मूवमेंट होता है मनी का? सिर्फ सोचना है आपको अपने माइंड में कि क्या प्रोड्यूसर से कंज्यूमर के पास मनी जाता है, और अगर हाँ तो कैसे। सिंपल सी बात है, जो हाउसहोल्ड हैं, जो कंज्यूमर्स हैं, दे ऑफर्स फैक्टर सर्विसेज टू द फर्म्स, टू द प्रोड्यूसर। प्रोड्यूसर के पास में एज ए लेबर वर्क कर रहे हैं, एज अ कैपिटल प्रोवाइडर वो वर्क कर रहे हैं, तो उन्हें क्या मिल रही है, उन्हें फैक्टर इनकम मिल रही है। एज ए लेबर वर्क कर रहे हैं तो उनको वेजेस मिल रही है, यानी फर्म के पास से भी मनी हाउसहोल्ड के पास जाएगा। द प्रोड्यूसर विल पे वेजेस टू द कंज्यूमर, और फिर से क्योंकि मनी जा रहा है तो ये कौन सा फ्लो हो गया, मनी फ्लो हो गया। यानी मनी फ्लो हाउसहोल्ड से फर्म के पास भी होता है, और फर्म के से हाउसहोल्ड के पास भी होता है। यही जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, इसको एक डायग्राम से हम समझ लेते हैं थोड़ा सा। देखिए यहां पे आपके पास में जो स्क्रीन पे राइट हैंड साइड पे डायग्राम एक बना हुआ है, जिसमें हाउसहोल्ड और प्रोड्यूसर, हाउसहोल्ड सेक्टर और प्रोड्यूसर सेक्टर लिखा है, और बीचों बीच हमने लिखा है उसमें मनी फ्लो। तो सबसे पहले हम मनी फ्लो को एक्सप्लेन करते हैं कि मनी फ्लो क्या होता है आपका। मनी फ्लो में देखिए, फ्रॉम द प्रोड्यूसर टू द हाउसहोल्ड, वी आर व्हाट वी आर पेइंग, वी आर पेइंग रेंट्स, वेजेस, इंटरेस्ट एंड प्रॉफिट। प्रोड्यूसर हाउसहोल्ड को क्या दे रहा है, प्रोड्यूसर हाउसहोल्ड को रेंट पे कर रहा है, वेजेस पे कर रहा है, इंटरेस्ट पे कर रहा है, प्रॉफिट दे रहा है, और ये चारों चीजें वो किस फॉर्म में दे रहा है, ऑब्वियसली इन द मनी फॉर्म दे रहा है। तो ये मनी फ्लो का पार्ट हो गया। कहां से किस तरफ हुआ, प्रोड्यूसर से हाउसहोल्ड की तरफ। ऑन द सेम साइड हाउसहोल्ड ने प्रोड्यूसर को क्या दिया है, द हाउसहोल्ड हैज ऑल्सो गिवन समथिंग टू द प्रोड्यूसर, क्या दिया है, एक्सपेंडिचर ऑन गुड्स एंड सर्विसेज। आई होप थोड़ा सा ब्लर जरूर है लेकिन फिर भी आप पढ़ पा रहे होंगे। हाउसहोल्ड ने प्रोड्यूसर को क्या मनी दिया, बिल्कुल दिया। किस फॉर्म में दिया, इन द फॉर्म ऑफ एक्सपेंडिचर ऑन गुड्स एंड सर्विसेज। तो प्रोड्यूसर से हाउसहोल्ड के पास मनी गया, और हाउसहोल्ड से प्रोड्यूसर के पास पास मनी आ गया, और इसी को हम बोलते हैं मनी फ्लो। अब आ जाइए अपने लेफ्ट हैंड साइड पे, एक और डायग्राम बना हुआ है, जो कि बना हुआ है कौन सा, ये बना हुआ है डायग्राम रियल फ्लो का। रियल फ्लो में हमने क्या देखा, रियल फ्लो में हम लेते हैं द फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, द फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। तो क्वेश्चन ये अराइज होता है कि क्या हाउसहोल्ड से प्रोड्यूसर को गुड्स एंड सर्विसेज मिलती हैं, क्या हाउसहोल्ड प्रोड्यूसर को कुछ देता है अदर देन मनी। यस, हाउसहोल्ड विल गिव द लैंड, लेबर, कैपिटल एंड एंटरप्रेन्योर, द फैक्टर सर्विसेज। या आप पढ़ सकते हैं, द फैक्टर सर्विसेज आर प्रोवाइडेड बाय द हाउसहोल्ड टू द प्रोड्यूसर, लैंड, लेबर, कैपिटल एंड एंटरप्रेन्योर, ऑल दीज फोर फैक्टर सर्विसेज आर प्रोवाइडेड बाय द हाउसहोल्ड टू द प्रोड्यूसर। क्या प्रोड्यूसर हाउसहोल्ड को कुछ देता है, बिल्कुल। द गुड्स एंड सर्विसेज आर प्रोवाइडेड बाय द प्रोड्यूसर टू द हाउसहोल्ड। तो प्रोड्यूसर हाउसहोल्ड को क्या देगा, द प्रोड्यूसर विल गिव द हाउसहोल्ड द गुड्स एंड सर्विसेज। हाउसहोल्ड प्रोड्यूसर को क्या देगा, द हाउसहोल्ड विल गिव प्रोड्यूसर द फैक्टर सर्विसेज। ठीक है, और जहां पे गुड्स एंड सर्विसेज का मूवमेंट होता है तो उसे हम बोलते हैं रियल फ्लो। जहां पे मनी या फिर इनकम का मूवमेंट होता है तो उसको हम बोलते हैं मनी फ्लो। आई होप समझ में आया होगा। इसी को हम एक बार रीड आउट कर लेते हैं। देखिए रियल फ्लो के लिए क्या लिखा है, रियल फ्लो ऑफ इनकम इंप्लाइज द फ्लो ऑफ फैक्टर सर्विसेज, द फ्लो ऑफ फैक्टर सर्विसेज फ्रॉम द हाउसहोल्ड सेक्टर टू द प्रोड्यूसिंग सेक्टर और द प्रोड्यूसर सेक्टर। यानी हाउसहोल्ड से प्रोड्यूसर की तरफ क्या जाता है, रियल फ्लो में हाउसहोल्ड से प्रोड्यूसर की तरफ फैक्टर सर्विसेज जाती हैं, एंड द करस्पॉन्डिंग फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज फ्रॉम द प्रोड्यूसर सेक्टर टू द हाउसहोल्ड सेक्टर। प्रोड्यूसर से हाउसहोल्ड के पास में क्या आता है इन रिटर्न, गुड्स एंड सर्विसेज। फिर से देखिए, रियल फ्लो में, इन द रियल फ्लो हाउसहोल्ड प्रोड्यूसर को क्या देगा, हाउसहोल्ड विल प्रोवाइड फैक्टर सर्विसेज टू द प्रोड्यूसर, और प्रोड्यूसर हाउसहोल्ड को क्या देगा,
गुड्स एंड सर्विसेज। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मनी फ्लो की। मनी फ्लो के लिए देखिए क्या लिखा है, मनी फ्लो रेफर्स टू द फ्लो ऑफ फैक्टर इनकम, रेंट, इंटरेस्ट, प्रॉफिट एंड वेजेस फ्रॉम द प्रोड्यूसिंग सेक्टर और द प्रोड्यूसर सेक्टर टू द हाउस होल्ड सेक्टर। प्रोड्यूसर से हाउस होल्ड को क्या मिलेगा, प्रोड्यूसर से हाउस होल्ड को मिलेंगी फैक्टर इनकम। ठीक है, आई होप आप लोगों को ये हाईलाइट हो रहा होगा, द फैक्टर इनकम। फैक्टर इनकम में क्या होता है अपना, रेंट, इंटरेस्ट, प्रॉफिट एंड वेजेस। फैक्टर इनकम कौन किसे देगा, प्रोड्यूसर विल गिव फैक्टर इनकम टू द हाउस होल्ड एज मॉनेटरी रिवॉर्ड्स फॉर देयर फैक्टर सर्विसेज। द हाउस होल्ड स्पेंड्स, द हाउस होल्ड स्पेंड्स देयर इनकम, द हाउस होल्ड स्पेंड्स देयर इनकम्स ऑन द गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस्ड बाय द प्रोड्यूसिंग सेक्टर, दैट इज द प्रोड्यूसर सेक्टर। अकॉर्डिंगली मनी फ्लो बैक टू द प्रोड्यूसर सेक्टर एज हाउस होल्ड एक्सपेंडिचर। तो यहाँ पे दो टर्म्स आपको याद रखना है, एक तो आपको याद रखना है यहाँ पे फैक्टर इनकम और दूसरा आपको याद रखना है हाउस होल्ड एक्सपेंडिचर। प्रोड्यूसर हाउस होल्ड को क्या देता है मनी फ्लो में, प्रोड्यूसर विल गिव फैक्टर इनकम। हाउस होल्ड प्रोड्यूसर को क्या देता है मनी फ्लो में, द हाउस होल्ड विल गिव हाउस होल्ड एक्सपेंडिचर। ठीक है, यहां तक अगर किसी के माइंड में कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट है तो बोलिए। नो सर। ठीक है, तो फिर थोड़ा सा आगे चलते हैं, टाइम क्या हुआ है जी, अभी कुछ टाइम बाकी है, कंटिन्यू करते हैं। व्हाई द फ्लो ऑफ इनकम एंड प्रोडक्ट इज कॉल्ड सर्कुलर फ्लो। इनकम और प्रोडक्ट का फ्लो जो हो रहा है वो कंटिन्यूअसली चलते रहे दोनों साइड पर, हमने उसको सर्कुलर फ्लो क्यों बोला है, इट इज बिकॉज ऑफ द फॉलोइंग टू रीजंस दैट द फ्लो ऑफ इनकम एंड प्रोडक्ट इज कॉल्ड द सर्कुलर फ्लो। देखिए सर्कुलर फ्लो का मीनिंग क्या होता है ये समझने वाली बात है। अगर मैं सिर्फ ये बोल दूं कि मैंने आपको कुछ दिया और आपने भी मुझे कुछ दिया, क्या ये सर्कुलर फ्लो हो जाएगा, नहीं। सर्कुलर फ्लो वो तब बनेगा जब मैंने अगर आपको 10 रुपए की चीज दी है और आपके पास से भी मेरे पास इक्वल अमाउंट आता है। अगर मैंने आपको 10 रुपए की चीज दी और आपकी तरफ से मेरे पास में 12 रुपए आते हैं या आपके पास से मेरे पास में 9 रुपए ही आते हैं, तो फिर हम उसको सर्कुलर फ्लो नहीं बोल सकते। सर्कुलर फ्लो तभी बोलेंगे जब दोनों सेक्टर से करस्पॉन्डिंग इक्वल मूवमेंट हो, जितने की गुड्स जाए उतना ही कैश आ जाए और जितना कैश आए उतना पूरा का पूरा हम एक्सपेंडिचर भी कर दें। ठीक है, कोई सेविंग ना हो, पूरा का पूरा जितना मैंने इनकम अर्न किया पूरा का पूरा मैं कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कर दूं। ठीक है, तो ये कुछ अजम्पशन लिया जा रहा है, अदरवाइज सब लोग सेविंग करते ही हैं, ऐसा होता नहीं है कि इकोनॉमी में सेविंग ना हो। जब हम इस चैप्टर को अभी डिटेल में पढ़ेंगे तो आप देखेंगे आगे जाके सेविंग एक्ट एज द लीकेजेस इन द सर्कुलर फ्लो। ठीक है, चलिए देखते हैं कि ये सर्कुलर फ्लो हम इसको क्यों कहते हैं, इनकम एंड प्रोडक्ट को, फ्लो ऑफ इनकम एंड प्रोडक्ट को। टू रीजंस हैं उसके। फर्स्ट वन, करस्पॉन्डिंग टू ईच रियल फ्लो। रियल फ्लो में क्या लिया था हमने, रियल फ्लो में हमने दो चीजें ली थी, एक थी फैक्टर सर्विसेज, दूसरा था गुड्स एंड सर्विसेज। आई रिपीट, रियल फ्लो में हमने दो चीजें ली थी, एक फैक्टर सर्विसेज, दूसरा गुड्स एंड सर्विसेज। फैक्टर सर्विसेज किसने किसको दी थी, फैक्टर सर्विसेज हाउस होल्ड ने फर्म को दी थी। गुड्स एंड सर्विसेज किसने किसको दी थी, गुड्स एंड सर्विसेज फर्म ने हाउस होल्ड को दी थी। ठीक है, सो करस्पॉन्डिंग टू ईच रियल फ्लो टू वन डायरेक्शन देयर इज अ मनी इनकम फ्लो फ्रॉम द अपोजिट डायरेक्शन। बहुत ही अच्छा सेंटेंस लिखा है, इसका मीनिंग क्या है, एक डायरेक्शन से दूसरे डायरेक्शन में जैसी रियल फ्लो होता है। फॉर एग्जाम्पल देखिए, वापस से हम एक बार डायग्राम को देख के समझते हैं, बहुत अच्छा समझ में आएगा। जी देखिए, हाउस होल्ड ने प्रोड्यूसर को क्या दिया, फैक्टर सर्विसेज दी, लैंड, लेबर, कैपिटल एंड एंटरप्रेन्योर। और इसी के रिटर्न में ये क्या था, ये रियल फ्लो था, लैंड, लेबर, कैपिटल एंड एंटरप्रेन्योर जो दिया गया ये रियल फ्लो था। और इसी के करस्पॉन्डिंग क्या हुआ, उसके इक्विवेलेंट यहाँ पे आप देख रहे हैं, प्रोड्यूसर ने हाउस होल्ड को फैक्टर पेमेंट्स दे दिया। देख रहे हैं आप,
यहां पे फैक्टर सर्विसेज थे, लैंड लेबर कैपिटल एंटरप्रेन्योर, और यहां पे उसी के रिटर्न में फैक्टर पेमेंट्स हो गई, दैट इज रेंट वेजेस इंटरेस्ट एंड प्रॉफिट, और ये मनी फ्लो का पार्ट हो रहा है जो यहाँ पे, सॉरी जो यहाँ पे हमने लिया है वो मनी फ्लो का पार्ट है, ठीक है। तो ये तो था फॉर ईच मूवमेंट फ्रॉम वन सेक्टर देर इज अ करस्पॉन्डिंग मूवमेंट फ्रॉम द अदर सेक्टर। उसी की जगह देखो, प्रोड्यूसर ने हाउस होल्ड को क्या दिया, तो प्रोड्यूसर ने हाउस होल्ड को गुड्स एंड सर्विसेज दी हैं, तो गुड्स एंड सर्विसेज फ्री में तो देगा नहीं, उसके बदले में पैसे लेगा प्रोड्यूसर, तो ये लीजिए, हाउस होल्ड ने प्रोड्यूसर को कंजम्पशन एक्सपेंडिचर दे दिया, यानी वो जो गुड्स एंड सर्विसेज मिली थी उसके बदले में उसने मनी दे दिया, और वो दोनों इक्वल होंगे। यानी कि यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि जितना गुड्स एंड सर्विसेज होंगी उसके बिल्कुल इक्वलेंट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर होगा, जितनी यहाँ पे फैक्टर सर्विसेज होंगी उसके बिल्कुल इक्वलेंट यहाँ पे फैक्टर इनकम होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो हम टॉपिक पढ़ रहे थे व्हाई द फ्लो ऑफ इनकम एंड प्रोडक्ट इज नोन एज सर्कुलर फ्लो। तो उसका सबसे पहला यहाँ पे रीजन लिखा हुआ है, करस्पॉन्डिंग टू ईच रियल फ्लो टू वन डायरेक्शन देयर इज अ मनी फ्लो इनकम फ्लो फ्रॉम द अपोजिट डायरेक्शन। एग्जाम्पल, करस्पॉन्डिंग टू द फ्लो ऑफ फैक्टर सर्विसेज दैट इज लैंड लेबर कैपिटल एंटरप्रेन्योर विच इज अ रियल फ्लो फ्रॉम हाउस होल्ड टू प्रोड्यूसर सेक्टर there is a factor payments which is a money flow from the producer to the household sector। तो जहाँ पे household की तरफ से producer के पास में real flow होता है land labor capital entrepreneur के form में, इसी तरह से producer की तरफ से household के पास में क्या जाता है, producer की तरफ से household के पास में in the money flow जाता है rent interest wages and profit। and second point इसके लिए क्या आता है, that is receipts of one sector from other sector are equal to the payments to the other sector। obvious बात है, मुझे जितना money मिलेगा उतना ही मैं आगे payment कर पाऊंगा, और जितना उनको payment मिलेगा उतना ही वो expenditure कर पाएंगे market में जाके। in case receipts are less than the payments or the payments are less than the receipts, circulatory is bound to stop at one point or the other। most important point है ये कि हम सिर्फ movement को circular flow नहीं कह सकते, हम उसे circular flow तभी कहेंगे जबकि दोनों तरफ corresponding movement जो है वो equal amount का हो। अगर payment ज़्यादा होंगी receipts कम होंगी, या फिर receipt ज़्यादा होंगी payment कम होगी, तो कहीं ना कहीं आके आपका जो सर्कुलेटरी फॉर्म था ये रुक जाएगा, क्योंकि जब कम होता जाएगा एक साइड से तो वो कहीं ना कहीं जाके जीरो हो जाएगा, और वो सर्कुलेटरी विल बाउंड टू स्टॉप एट वन पॉइंट ऑफ द अदर। ओके, सो दिस वाज द डिस्कशन अबाउट द सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम एंड प्रोडक्ट फॉर टुडे, और इसी के आगे हम टू सेक्टर मॉडल का ये डायग्राम आपकी स्क्रीन पे जो है इसे कल डिटेल में हम समझेंगे, और इसी के अंदर हम एक और इंट्रोडक्शन करेंगे। इंट्रोडक्शन होगा किस चीज़ का, इंट्रोडक्शन होगा मनी मार्केट का। तो ये डायग्राम जो आपकी स्क्रीन पे बना हुआ है, ये डायग्राम है टू सेक्टर मॉडल का, जो कि आपको एग्जामिनेशन में बनाना है, इतना ही नीट एंड क्लीन जितना आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। चाहो तो इससे भी ज़्यादा अच्छा बना सकते हो, कलरफुल बना सकते हो, या तो ब्लैक एंड वाइट है, खैर है ना। चलिए, तो मैं यहाँ पे स्क्रीन को शेयर करना बंद कर रहा हूँ। अब आपके अगर कोई क्वेरीज, कोई डाउट्स हैं तो आप एक बार पूछ लीजिए, अदरवाइज हम क्लास ओवर करते हैं। एनी क्वेश्चंस, एनी क्वेरीज, एनी कंफ्यूजन, एनी सॉर्ट ऑफ डाउट्स टू एनीवन? तो शिल्पा, पूजा, तन्वी, ऑल आर क्लियर? चलिए बढ़िया। सो लेट अस
मेक द क्लास ओवर, आई होप यू ऑल हैड एंजॉयड द क्लास, और आपका होमवर्क क्या है जो मैंने पढ़ा है उसको रिवाइज कर लेना, ठीक है? कल मिलते हैं, थैंक यू, गुड नाइट।